जानते हैं कि हेलीकॉप्टर का चीट कोड क्या है? तो गाइस आज मैं आपको बताने वाला हूँ हेलीकॉप्टर का चीट कोड क्या है। तो गाइस हेलीकॉप्टर का चीट कोड है अपना 8000। जैसे आप 8000 लगाओगे आपके सामने हेलीकॉप्टर आ जाएगा। तो गाइस ये है हेलीकॉप्टर का कोड। क्या आप जानते हैं कि हेलीकॉप्टर का चीट कोड क्या है? तो गाइस आज मैं आपको बताने वाला हूँ हेलीकॉप्टर का चीट कोड क्या है। तो गाइस हेलीकॉप्टर का चीट कोड है अपना 8000। जैसे आप 8000 लगाओगे आपके सामने हेलीकॉप्टर आ जाएगा। तो गाइस ये है हेलीकॉप्टर का कोड।